मेरे पास जो कुछ है ना मेरे अल्लाह का है, मेरे पास अपना कुछ भी नहीं है। कभी कभी इतराना नहीं, कभी घमंड नहीं करना। मेरा नाम हो गया है, मेरी शोहरत हो गई है, मेरे पास पैसे आ गए, ये सब मैंने कमाया है। मैंने पहले स्टडीज की थी जनाब, अच्छे नंबरों से मैंने पास किया था, फिर मैंने एंटरप्रेन्योर के तौर पे काम शुरू किया, छोटी सी जॉब से काम शुरू किया, तरक्की करते करते आज मैं कंपनी की इस पोजीशन में हूं। व्हाटएवर डिड, मैंने किया ये सब।